जानवरों की कुछ ऐसी आवाजें जिन्हें आप पहली बार सुनने वाले हो। ये आवाज काफी ज्यादा खतरनाक और डरावनी भी है। और वीडियो के आखिरी में एक ऐसा सवाल जिसका जवाब शायद ही किसी को पता होगा। सबसे पहले लाफिंग कूकाबुरा। ये आवाज सुनने में ऐसी है जैसे कोई चुड़ैल हंस रही हो और इसकी आवाज कुछ ऐसी है। नेक्स्ट लून बर्ड। अगर इसकी आवाज जंगल में कोई रात में सुन ले तो सोचो उसका क्या हाल होगा। और अब सबसे खतरनाक सुबिल बर्ड। ये जब भी अपना मुंह खोलता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई AK-47 चल रही हो। और वीडियो को छोड़कर जाने से पहले क्या तुमको पता है कि ऐसी क्या चीज है जो हर जगह घूम सकती है लेकिन मंदिर जाने से डरती है?